ये आदमी अपने पाप धोने के लिए बेघर लोगों में खाना बांटता है और चर्च में अपनी रोलेक्स घड़ी दान में दे देता है, लेकिन उसका असिस्टेंट बताता है पेड़ से पत्तियां अभी तक गिर रही है। दरअसल इस आदमी की जिंदगी इस पेड़ से जुड़ी है, क्योंकि ये एक झूठा इंसान था और वो जितने शब्द बोलेगा एक पत्ता नीचे गिरेगा, और अगर सारे पत्ते गिर गए तो उसकी मौत हो जाएगी। इसलिए पत्तों को रोकने के लिए वो दान धर्म कर रहा था, लेकिन काम नहीं बना। इसलिए उसका असिस्टेंट उसके मुंह में टेप लगा देता है, जिससे वो कुछ बोल ही ना पाए। लेकिन वो सुबह देखता है पेड़ में सिर्फ कुछ ही पत्ते बचे हैं, जिसे देखकर वो समझ जाता है वो बहुत ही जल्दी मरने वाला है। इसीलिए वो मरने से पहले कुछ खास लोगों से जिंदगी के आखिरी शब्द बोलने का फैसला करता है। सबसे पहले वो आखिरी बार अपनी बीवी से बात करता है, फिर वो अपने दोस्त के पास जाकर उसे अपनी सबसे कीमती चीज दे देता है, फिर वो अपनी माँ के पास जाकर उनसे